अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं? खैरियत से हैं? मेरा नाम शेर मोहम्मद है और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ब्यूटीफुल बल्तिस्तान। सुबह सुबह का टाइम है। ये है ज़ेबा बतूल, जो कि सुबह सुबह उठ के अपने मुंह धुलाई के लिए आई हुई है। और आप लोगों को सुबह सुबह मैं दिखाता हूँ जी, ये अखरोट का दरख्त है और साथ ही ये सेब का दरख्त है जी। और इतने जो है ना, इस पे दाना लगे हुए थे, सेब लगा हुआ था, ये ऊपर से टूट गया है ये शाख। और साथ ही है खुबानी, ये बीच में जो आप लोगों को नज़र आ रही है खुबानी का दरख्त है। और छोटा सा गार्डन है जी। ये फूल है जी, अभी ये फूल है जो कि अभी सीज़न ख़त्म हो गया है फूलों का। ये है गुलदारू, जिसको हम बोलते हैं चेरी के एक किस्म है, इसका भी ख़त्म हो गया जी सीज़न। और ये चेरी है, इसका भी सीज़न ख़त्म हो गया है। और नीचे लगा हुआ है जी, हम इसको बोलते हैं आशिक के फूल। ये नाज़रीन ये लगा हुआ है। ये भी सेब लगा हुआ है नाज़रीन। ये गोल्डन सेब है जी।